दोस्तों यहाँ पे ये लोग गेम खेलते हैं, जो भी इस बॉल को ये बॉक्स में डाल देगा वो पूरे 10 लाख रुपए जीत जाएगा। और यहाँ पे ये आदमी इस बॉल को नहीं डाल पाता और ये आदमी निराश होकर चला जाता है। फिर से एक आदमी ट्राई करता है और वो भी नहीं डाल पाता और वो भी खाली हाथ चला जाता है। यहाँ पे एक लड़का और आता है और वो भी इसमें नहीं डाल पाता और सब लोग यहाँ से निराश होकर चले जाते हैं। लेकिन दोस्तों आगे जो हुआ उसे देख के आप भी बहुत ज्यादा हैरान हो जाओगे। उसे देखने से पहले अगर माँ से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो। यहाँ पे एक आदमी आता जो ये बॉल को आसानी से ये बॉक्स में डाल देता और ये बंदा पूरे 10 लाख रुपए जीत जाता है।